13 ਫਰਵਰੀ ਨੂੰ ਦਿੱਲੀ ਚਾਲੇਕ ਪਾਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ 12 ਫਰਵਰੀ ਨੂੰ ਕਿਸਾਨ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦੇ ਲੀਡਰਾਂ ਦੇ ਤਿੰਨ ਕੇਂਦਰੀ ਮੰਤਰੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਸੈਕਟਰ 26 ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੀਟਿੰਗ ਹੋਈ ਹੈ। ਇਹ ਮੀਟਿੰਗ ਬੇਸਿੱਟਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਇਥੇ ਉਹ ਬਿਆਨ ਸੁਣਨੇ ਬਿਹਤ ਅਹਿਮ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜੋ ਮੀਟਿੰਗ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੇਂਦਰੀ ਮੰਤਰੀਆਂ ਨੇ ਕਹੇ ਨੇ ਜਾਂ ਫਿਰ ਕਿਸਾਨ ਲੀਡਰਾਂ ਨੇ। ਸੋ ਪਹਿਲਾ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾ ਅਸੀਂ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਿਸਾਨ ਲੀਡਰ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਮੀਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਨੰ ਮੰਗਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਹਿਮਤੀ ਬਣੀ ਤਾਂ ਉਦੋਂ ਕਿਸ ਮੰਗ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕੇਂਦਰੀ ਮੰਤਰੀ ਕਹਿੰਨੇ ਕਿ ਕਮੇਟੀ ਬਣਾਈ ਜਾਏ। देखिए ये तो भारत सरकार बताए हम तो बातचीत करने आए दो बार और आगे के आगे भी बातचीत का जारी रखना चाहते हैं कोई जरूरत नहीं है अब सरकार हमें कुछ देना नहीं चाहती केवल केवल समय निकालना चाहती है ये सरकार की मर्जी है हर बात MSP भी डिस्कस हुई डॉक्टर स्वामीनाथन कमीशन की भी डिस्कस हुई कर्ज के भी ऊपर हमने तो साफ बोला अभी सी एस आपकी कमेटी रिकमेंड करती है एम तो उस तो कानून बनाने में किसी माहर की रिपोर्ट नहीं आप कानून बना दीजिए आप तो डिक्लेयर करते हैं तो आप फैसला के विल पावर आप दिखाइए आप ऐलान कर दीजिए कि हम एम एस पी गारंटी कानून बनाएंगे आगे की बात हम देख लेंगे अब राजस्थान में जैसे मध्य प्रदेश में छत्तीसगढ़ में बोला सताईस सौ में गेहूँ खरीदेंगे वो बात कौन सी कमेटी से पूछ की बोली थी वोटों के लिए कर दी था, आप समर्थन है सारे दोस्तों देखिए हमें मजबूरन आगे बढ़ना पड़ेगा अब देखिए हरियाणा को पूरी कश्मीर की वैली बना दिया हरियाणा पंजाब का बॉर्डर इस तरह से लगता है जैसे अंतरराष्ट्रीय सीमा बन गई है और ये गैरमानवीय तरीका हमारे ट्विटर हमारे इंटरनेट बंद किए जा रहे हैं हमारे इस बार अत्याचार किया जा रहा है महाराष्ट्र में लोगों को पीटा गया अब ये कर्नाटका में जो एक प्रधान थे उनकी औरत आ रही थी उनको उतारा गया उनका सर पे चोट लगी हमने वो प्रेस को दिया तो पूरी तशद किया जा रहा तो हम बैठे थे भी हमारी जिम्मेवारी बड़ी है देशवासी ये ना कहे कि हम वार्ता से भाग रहे हैं हम बातचीत से मसला नहीं हल करना चाहते अब सरकार हमारी को सुनना ही नहीं चाहती तो, तो क्या, जाना क्या करेंगे अब क्या करेंगे मरता क्या नहीं करता बैठक में ये बात हो स्पष्ट होती रही है एक एक, एक इशू के ऊपर चर्चा हुई है एम के जैसे पर साहब ने बताया की एम के ऊपर उनका कोई पॉजिटिविटी नजर नहीं आई किसानों की ऋण मुक्ति के ऊपर बातचीत हुई है उन्होंने उसके ऊपर भी कोई जैसे पहले की तरह कमेटी बना देंगे ऐसा कर देंगे वही बातें करते रहे लेकिन जो हमने पूरा उनको समय दिया सरकार को कि हम शांतिपूर्वक ढंग से इस मने मसले का हल चाहते हैं लेकिन जो सरकार का रवैया नजर आ रहा है वो दो दिन से पहले से नजर आ रहा था चार दिन पहले से नजर आ रहा था कि देखिए एक तरफ तो बातचीत का माहौल भी बनाना चाह रहे हैं और दूसरी तरफ क्या कर रहे हैं कि हमारे रास्ते रोकने के लिए कितनी कितनी बड़ी बैरिगेटिंग कितने बड़े कील लगा रखे हैं तो उससे सरकार की मंशा जाहिर होती थी लेकिन मामला ये है कि देखिए जो सरकार ने हमारे साथ इतना बड़ा आंदोलन के दौरान कमिटमेंट्स किया कि एमएसपी की गारंटी का कानून देंगे और उससे पहले हमें 2018 में इन्होंने लिखित में दिया कि डॉक्टर स्वामीनाथन की रिपोर्ट लागू करेंगे और इन्होंने अलग अलग भाषणों में ये कहा कि किसानों की ऋण मुक्ति करेंगे अगर उससे कमिटमेंट करने के बाद भी सरकार सीरियस नहीं है तो फिर ये आंदोलन है जो वो आगे बढ़ेगा हाँ मैंने वही बात कही है कि कल दस बजे से पहले पहले हम आपस में जितनी चर्चाएं हुई हैं यहाँ देखिए एक बहुत बड़ा फोरम है सभी को अपने-अपने फोरमों के अंदर यह बात बतानी पड़ेगी ना सभी साथियों को कि भाई यह मामला यह हुआ है तो जो सभी साथी फैसला लेंगे लेकिन यह जरूर है कि कल 10:00 बजे आगे बढ़ेंगे मजबूरी में कोई मीटिंग सेट ही है जी सवेरे किसान आतूआ नहीं अजय साडे नाल कोई मीटिंग नहीं ओन्ना दी गल है ਦੇ ਆਪਾ ਆਪਾ ਗੱਲਬਾਤ ਲਈ ਪੋਜਿਟਿਵ ਰਹੀਏ ਪੋਜ ਦੇਖੋ ਪੋਜਿਟਿਵ ਤਾਂ ਕਿਹੜੇ ਮੁੱਦੇ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਬਣੀ ਹੈ ਜਦ ਰੇਡ ਕਾ ਕਿਹੜੀ ਮੰਗਾਂ ਤੇ ਸੀ ਮੇਨ ਕਿਆ ਮੈਂ ਐਮਐਸਐਮਐਸਬੀ ਗਰੰਟੀ ਦੇ ਕਾਨੂੰਨ ਤੇ ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਸਹਿਮਤੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਸ ਤੇ ਵੀ ਕਮੇਟੀ ਚਾਹਤੀ ਹੈ ਰੇਡ ਮੁਕਤੀ ਪਰ ਵੀ ਮਤਲਬ ਉਹ ਕਮੇਟੀ ਮੇ ਲਾਣਾ ਚਾ ਰਹੇ ਹਨ ਔਰ ਡਾਕਟਰ ਸੁਮਿੰਦਰਨ ਕੀ ਰਿਪੋਰਟ ਕੇ ਮਾਮਲੇ ਤੇ ਵੀ ਉਹ ਕਮੇਟੀ ਮੇ ਲਾਣਾ ਚਾ ਰਹੇ ਹਨ ਅਰੇ ਭਾਈ ਹਮਨੇ ਹਮਾਰੇ ਇਹ ਜਾਣ ਕੇ ਆਪਕੀ ਹੀ ਕਮੇਟੀਆਂ ਨੇ ਫੈਸਲਾ ਦਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ डॉक्टर स्वामीनाथन कमीशन ने फैसला दिया हुआ है उसको लागू करना है और अगली बात है कि आप ही के मौजूदा प्रधानमंत्री जिस समय गुजरात के मुख्यमंत्री थे उन्होंने ये उन्हीं के उन्हीं के चेयरमैनशिप के नीचे जब वो कंज्यूमर अफेयर कमेटी के चेयरमैन थे उन्हीं के अगुवाई में बनी हुई कमेटी का ये फैसला है कि एमएसपी की गारंटी का कानून दिया जाए अगर ये है ਤੋ ਹੁਣ ਹੁਣ ਨਈ ਕਮੇਟੀ ਕੀ ਕਿਆ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਹੁਣ ਤੋ ਉਸਕੋ ਘੋਸ਼ਣਾ ਕਰਨੇ ਕੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਅਗਰ ਸਰਕਾਰ ਉਸ ਘੋਸ਼ਣਾ ਕੋ ਕਰਕੇ ਲਈ ਵੀ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਯਾਨੀ ਟਾਈਮ ਟਪਾਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੇਵਲ ਟਾਈਮ ਟਪਾਨ ਟਾਈਮ ਟਪਾਨ ਦੀ ਲੇਕਿਨ ਸਾਡੀ ਵੀ ਇਹ ਸੀ ਗੱਲ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਵੀ ਇਹ ਨਾ ਕਹੇ ਕੱਲ ਨੂੰ ਕਿ ਜੀ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਸਮਾਂ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ